friends, my name is Sahab. This is Yusuf from my channel and like it. Today I am going to solve Rubik Cube. देखिए बहुत सारे क्यूब्स हैं. ये मैंने टैबलेट इसलिए रखा है क्योंकि मैं इसमें टाइम लगाऊंगा. फ्रेंड्स, मैं थोड़ी सी कोशिश करूंगा कि जल्दी बनाऊं. इसमें टाइम आप देखते ही रहिएगा कितने मिनट्स में मैं आता हूँ. फ्रेंड्स, ये देखिए मैं 31 सेकंड्स में बनाया है. मैंने बहुत इसकी प्रैक्टिस की थी. ये टाइम लगा कर फिर स्टार्ट कर रहा था. बहुत प्रैक्टिस मैंने फ्रेंड्स की थी, फिर जाके हुआ ये. मैंने कभी भी इतने कम टाइम में इस बार मैंने 31 सेकंड में मैंने किया है. मुझे यकीन नहीं हो रहा फ्रेंड्स कभी भी. बहुत बड़ा है ना. हालांकि मैंने उल्टा तरीका कर दिया था. उल्टा. फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा. फ्रेंड्स, आपको एक बात बताऊं, लाइक करेगा और सब्सक्राइब करेगा. बाय.